आज मैं आपको बताने वाला हूँ दुनिया के सबसे मिस्टीरियस साउंड के बारे में, जिसे साइंटिस्ट ने नाम दिया द ब्लू। 1997 में पैसिफिक आज मैं आपको बताने वाला हूँ दुनिया के सबसे मिस्टीरियस साउंड के बारे में साउंड रिकॉर्ड किया। साइंटिस्ट ने नाम दिया कि वो 5000 1997 में पैसिफिक ओशन के डीप अंडरग्राउंड ये कोई सबमरीन लाउड या अर्थ रिकॉर्ड भी लाउडर था, इतना पावरफुल, इसलिए साइंटिस्ट ने सोचा क्या ये किसी जायंट सी क्रिएचर की आवाज हो सकती है। ये कोई सबमरीन आप वो साउंड अर्थक्वेक से भी लाउडर था, इसलिए साइंटिस्ट ने सोचा क्या ये किसी जायंट सी क्रिएचर की आवाज़ हो सकती है। पहले आप वो साउंड सुनिए। कुछ लोगों ने इसे द मैक जायंट शार्क से जोड़ दिया और कुछ ने बोला कि यह किसी अननोन डीप सी मॉन्स्टर की आवाज़ हो सकती है। ईयर लेटर साइंटिस्ट ने कहा कि प्रोबेबली ये लार्ज आइस मूवमेंट की साउंड थी, बट गेस व्हाट, ये एक्सप्लेनेशन भी पूरी तरह से प्रूव नहीं हो पाया। आज भी द ब्लू अर्थ के सबसे मिस्टीरियस साउंड्स एंड पावरफुल एक्सप्लेनेशन साउंड्स में से एक है।